Okay, good morning everyone, those who are online, those who are here, सबको बहुत बहुत बढ़िया सा गुड मॉर्निंग, नमस्कार. अब हम लोग एक मिनट में लेक्चर को स्टार्ट करेंगे. Okay, in starting the lecture, I am going to take small liberty in the beginning. कल भी ऐसा हुआ था कुछ, आज भी ऐसा ही होगा कि शुरुआत इकोनॉमिक्स से नहीं करेंगे. शुरुआत जो है, instead of economics, we are going to start with a small 5 to 7 minute speech on something that the admin staff has told me. And I am supposed to pass on the message to you. ऐसा कुछ एक आज मैसेज है उनके पास से. And this message is थोड़ा वॉल्यूम कम करते हैं सर. ओके, so the message comes from the admin staff members that when now more admissions are going to take place now that all the colleges have started, which means most of the students have completed their college admissions, just one or two left. And as far as colleges are concerned, also nearly all the colleges have started. As a result of that, this is the time, actually the next week and half, 1 week and a little more than that, where a lot of parents and students eventually start to decide that they need to join some private academy or a class, coaching class, because now they realize that in the colleges the teaching is not happening rightly, wagara wagara. Kai sare parents hote ki jo sochte ki pehle 11th mein start karo, अगर हमें पता चला कि सचमुच में टीचरिंग अच्छा नहीं है तो ज्वाइन करेंगे किसी क्लास को. तो वो सब लोग अभी ऑफिस में, खास करके प्रेस्टीज के ऑफिस में काफ़ी आ रहे हैं. एंड द एडमिन स्टाफ टोल्ड मी दैट मेनी पेरेंट्स आर कमिंग टू देम विद अ लॉट ऑफ कन्फ्यूजन. तो ये कन्फ्यूजन दूर करने के लिए ज़रा 5 मिनट आप बोलो लेक्चर में. देन यू विल से, बट सर वी हैव टेकन एडमिशंस, वी हैव डिसाइडेड एसपीसी. हाँ, लेकिन आप मैसेज पास कर सकते हो ना. So you can pass on this message to other friends who are there in 11th standard in your class and they are also trying to decide which class to join. You can pass on the message to your friends, relatives, cousins, jo bhi hai ki jo 11th ke admissions ki abhi taiyari kar hi rahe. Confusion ye hai parents ka, khas karke parents ka, ki Maharashtra mein se kahin pe bhi ho, hum log Pune mein to aa jayenge education ke liye. Everyone knows that in Pune you get really good education. इधर आने के बाद जब पता चलता है कि कॉलेज में ये पर्टिकुलर जो कोर सब्जेक्ट्स होते हैं, पर्टिकुलरली द फोर सब्जेक्ट्स विच आर कंसिडर्ड टू बी द कोर, मैथ्स, अकाउंट्स, इकोनॉमिक्स एंड OCM, इसमें कई सारे कॉलेजेस में अच्छा खासा टीचिंग नहीं मिलता और हमें प्राइवेट अकेडमी ज्वाइन करनी पड़ती है. एट दैट टाइम दे आर सेइंग वी गेट कन्फ्यूज बिकॉज देर आर टू मेनी अकेडमी that provide 11th commerce education. And the parents are asking our administrative staff the question, how to choose. Ab admin staff wale log jo hote hai, they are more trained for encouraging the parents to come to SPC. To SPC ki sari baatein wo bata sakte hai. SPC mein khasiyat kya hai wo bata sakte hai. Online hai, offline hai, wagara, wo sari details mil jayegi. SPC ki fees kaisi hoti hai, wagara wagara. But some teacher had to finally say this, and that's why what I'm saying today is not actually any kind of sales talk. In fact, it's not going to be a speech that encourages you to specifically join SPC. I'm going to say today what should be the criteria, what should be the basis on which a student should join private class. ये बताता हूँ, और ये मैसेज आप सारे दोस्तों की तरफ पास ऑन कर दो. I think there are 4 to 5 things that you should apply other than the ones that you already know.
वॉट यू ऑलरेडी नो अबाउट चूजिंग अ प्राइवेट क्लास कि उनका फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग वगैरह अच्छी होनी चाहिए. सेकेंडली यू नो दैट सारे सब्जेक्ट्स के टीचर्स बराबर अलॉटेड होने चाहिए एंड दे डू कंडक्ट टेस्ट एंड दे टू टेक फीडबैक एंड माई चाइल्ड शुड गेट प्रॉपर अटेंशन. ये पेरेंट्स को ऑलरेडी मालूम है. नहीं, इसके अलावा भी कुछ क्राइटेरियाज होते हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ. नंबर वन, फर्स्ट इज इवन इन प्राइवेट क्लासेस, इन सम क्लासेस इट हैज हैपेंड, दे मे बी फेमस, जस्ट लाइक कॉलेजेस, वन और टू टीचर्स माइट बी रियली गुड, जिसके आधार पे ये क्लासेस अच्छी चल रही, ढेर सारे एडमिशन्स होते हैं, बट ऑल टीचर्स ऑफ ऑल द सब्जेक्ट्स आर नॉट ऑफ टॉप क्वालिटी. तो आप जिस भी प्राइवेट क्लास में जाते हो, पहले चेक करो कि हर सब्जेक्ट के टीचर्स अच्छे हैं क्या. फॉर दिस हाउ वुड यू नो, वेल आई थिंक डेमो लेक्चर इज वन ऑफ द इंडिकेशन. और डेमो लेक्चर ऐसे एक नहीं होना चाहिए, एक अ नाइस बंच ऑफ लेक्चर्स प्रोवाइडेड टू द स्टूडेंट्स लाइक वी डू, वेयर द स्टूडेंट बिफोर टेकिंग एडमिशन, बिफोर पेइंग द फीज, नोज व्हाट सॉर्ट ऑफ टीचिंग आई एम गोइंग टू हैव इन इकोनॉमिक्स, व्हाट सॉर्ट विल बी कमिंग अप इन अकाउंट्स, OCM, मैथ वगैरह. तो जो सारे सब्जेक्ट मुझे ज्वाइन करने हैं, सारे के सारे टीचर तो है, सारे टॉप क्वालिटी के हैं क्या अक्रॉस द बोर्ड, ये चेक करो. सेकेंड थिंग टू बी चेक, जो डेमो लेक्चर में नहीं आएगा, ऐसी एक बात भी है, फ्रेंकली आई टेल यू नाउ वन स्मॉल सीक्रेट ऑफ ऑल प्राइवेट सेक्टर एजुकेशन आई एम शेयरिंग विथ यू, सो सम ऑफ द टीचर्स विल बी एंग्री विथ मी, बट आई स्टिल शेयर विथ यू. डेमो लेक्चर जब शूट होते हैं ना, तो कई सारे टीचर्स एक तो उनका सबसे फेवरेट टॉपिक ले लेते हैं, इतना बढ़िया सिखाते हैं फुल पैशन के साथ, क्योंकि उन्हें पता है ये लेक्चर इज ऑलमोस्ट लाइक अ सेल्स प्रेजेंटेशन, इससे तो एडमिशन होने वाली है. इसलिए डेमो लेक्चर में कुछ चीज़ें आएगी जो आपको पता तो चल जाएगी, लेकिन अब मैं कह रहा हूँ कि ज़रा वहाँ से जिन्होंने 11th स्टैंडर्ड कॉमर्स किया है, 12th स्टैंडर्ड भी किया है, ऐसे बच्चों के साथ बात करो, वो मिल सकते हैं आपको टू चेक व्हाट, कि डेमो लेक्चर हमने देखा वो तो अच्छा है, बट एक्चुअल टीचिंग में व्हेन द होल कोर्स इज टेकिंग प्लेस, आर देयर एनी प्रॉब्लम इन द वे द कोर्सेस आर कंडक्टेड, कैसे प्रॉब्लम. एक दो एग्जाम्पल देता हूँ एंड देन वील मूव ऑन. ओके, वन प्रॉब्लम सीन विथ सम टीचर्स, मैं किसी का नाम तो नहीं ले सकता बिकॉज माई एथिक्स आर वेरी वेरी हाई, मेरे बिजनेस एथिक्स इतने अच्छे हैं कि मैं किसी संस्था का या पर्सन का नाम नहीं लूँगा, बट दीज आर फेमस इंस्टीट्यूशंस एंड फेमस पीपल इन आर फील्ड. मुझे एक टीचर ऐसा मालूम है, XYZ कहेंगे उसका नाम. वो क्या करते हैं, व्हाइल टीचिंग ही गोज वेल आउटसाइड द सिलेबस. एक तो टेक्स्ट बुक खुला सामने रखने की आदत सब टीचर्स की तो होती नहीं है, सो और उसमें शाइनिंग मारते हैं, मुझे टेक्स्ट बुक की जरूरत नहीं वगैरह, अरे जरूरत तो मुझे भी नहीं है, बट माई नॉलेज माइट बी अ लॉट मोर देन द चैप्टर रिक्वायर्स, सो देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी दैट आई कैन गो वेल बियॉन्ड द सिलेबस और पता भी ना चले. सो देर आर सम टीचर्स लाइक दिस XYZ एग्जाम्पल वेयर सो मच ऑफ टीचिंग विल बी आउटसाइड द सिलेबस. डिसम्बर में बंदे को पता चलता है और मे बी इन जैन कि अरे ढेर सारे टॉपिक्स तो रह गए अभी सिलेबस के, और फिर भगाना है सिलेबस को. सो द लास्ट लेट से 10-20 लेक्चर्स, 25 लेक्चर्स आर टेकन एट सच स्पीड कि अंत में जो चैप्टर्स आते हैं वो किसी स्टूडेंट को समझ में ही नहीं आते, बस सिलेबस खत्म करने के लिए मैंने बताया था ऐसे. सो दैट कैन बी वन प्रॉब्लम. लास्ट एग्जाम्पल इन दिस कैटेगरी, ABC नाम के टीचर, फेमस एकेडमिक है, लेक्चर स्टार्ट होता है, लुक दैट टीचर सपोज फील्स दैट माई लाइफ वॉज क्वाइट इंस्पिरेशनल, ऐसे उसको लगता है. तो अपने पर्सनल लाइफ की कोई छोटी सी बातें कभी कभार 5-10 मिनट वो शेयर करना चाहता है आपके साथ ताकि आपको इंस्पिरेशन मिले, तो ठीक है ना, दैट इज फेयर इनफ. इनफैक्ट आई थिंक टीचर शुड डू दैट. हर एक लेक्चर सब्जेक्ट से स्टार्ट हुआ सब्जेक्ट से फिनिश ऐसा नहीं होना चाहिए,
If you really think you have got incidents that can inspire the people, yeah, I think even if it's a very personal incident, you can share it with the people. Sometimes not even inspiring, but it's something very funny to make people laugh. Okay. Once in a while, 5-10 minutes, samajh sakte hai. Students bhi samajh sakte hai. But I know a teacher who starts on some explanation of how he led his personal life. और छोटी छोटी सी डिटेल घर की कि मेरे जो शेविंग क्रीट होता है वो ऐसे रखा होता है और मेरी जो टूथब्रश और टूथपेस्ट होती है वो वैसी रखी होती है, ये सुनने के लिए आप आते हो, इसकी फीस भरते हो आप? और ऐसे नहीं थे 5-10 मिनट, दिस टीचर गोज ऑन फॉर एन आर और टू जस्ट टॉकिंग अबाउट हिमसेल्फ, हाउ मच टाइम आई वॉन्ट टू टेक इन टू दैट? और जब वो बच्चे बाहर जा रहे हैं लेक्चर से तो हम सुनते हैं ना उनकी बातें, पीठ पीछे बोलते हैं ना बच्चे, तो बाहर जाते हुए वक्त एक बच्चा दूसरे को बोलता है, उसने अटेंड नहीं किया है लेक्चर, तो वो बोलता है कैसा हुआ आज का लेक्चर, तो दूसरा बोलता है नहीं आज तो सब पर्सनल मामला था, नहीं आज तो पर्सनल प्राइवेट लेक्चर था, मतलब कुछ नहीं, उन्होंने अपनी पर्सनल प्राइवेट बातें बताई, सब्जेक्ट आगे गया। एंड अगेन द सेम थिंग बाय डिसम्बर जैन द पर्सन कम्स टू नो कि अरे मैंने इतने सारे लेक्चर ये पर्सनल लाइफ पर बिता दिए, अब बहुत ढेर सारे टॉपिक रह गए, नाउ व्हाट टू डू, मेक द सिलेबस रन फास्ट एंड देन अनदर प्रॉब्लम आ रहा है, तीसरा प्रॉब्लम, ढेर सारे एक्स्ट्रा लेक्चर्स, और एक्स्ट्रा लेक्चर्स का अनाउंसमेंट भी कैसे, देर आर मेनी एकेडमीज इन पुणे एंड मुंबई विच डू दैट, मैं कभी नहीं करूंगा ये, मैंने तय किया है कि मैं ये नहीं करूंगा, मेरे एक्स्ट्रा लेक्चर्स हो सकते हैं, आई विल अनाउंस अ वीक अहेड, आई विल टॉक टू यू फर्स्ट। अरे भाई आपके पेरेंट्स और आपके घर की आपकी खुद की भी कोई एंगेजमेंट्स होती है, कुछ प्लान्स होते हैं, वो भी दिमाग में रखा जाए टीचर की ओर से, ये एक्स्ट्रा लेक्चर्स कैसे अनाउंस करेंगे इन मंथ ऑफ जैन और मे बी इवन फेब, ये कहीं पर होटल में दोस्तों के साथ बैठे हैं रात को खाना खाने के लिए, डिनर के वक्त उनको पता चलता है कि कल का दिन मेरा काफ़ी फ्री है, व्हाट्सएप ग्रुप तो होता है क्लास का, डायरेक्ट उनसे टाइप करेंगे, Tomorrow I am going to conduct an extra lecture of accounts 7 to 11 in the morning. और वो बच्चों के या उनके पेरेंट्स के कोई प्लान्स होंगे तो ट्रैवल अमका तमका हो सकता है ना, कोई विचार नहीं कर रहा था। तो ये सब चीज़ें डेमो लेक्चर्स में चेक नहीं हो सकती। वेयर कैन यू गेट दिस इंफॉर्मेशन, टॉक टू द पीपल हु हैव ऑलरेडी जॉइन दोज क्लासेस प्रीवियसली फॉर 11, 12, आपको आइडिया आ जाएगा। Okay, so that's another criteria for deciding which class to select. Next criteria is whether in that class all the teachers are conducting lectures or not. There are classes where शुरुआत अच्छी हो जाती है और teacher को कोई और assignments मिल जाती है और वो class को ही छोड़ देता है. And then they are the class is unable to find another teacher of that quality. One of the reasons why you joined SPC is because you know that all these teachers are here and always will be here. Pura batch khatam karne tak koi idhar se jayega nahi kahin par. But you'll have to check in the classes where you go if they have such permanent faculty where every lecture till the end of the syllabus the same teacher is going to conduct. Ye ek bar check karo. Baki normal criteria to aapko pata hai ki lectures should happen in a schedule. They should have physical infrastructure like a proper building space, etc. Printed notes should be given. Tests should be conducted. ये सब तो आप जानते हैं और ये ज़्यादातर क्लासेस में हो जाता है. Okay? So that is the message you have to pass on to your juniors. अब ये बहुत हो गया जो admin staff ने बताया था उसके लिए. Thank you to the admin staff and hopefully this will pass on the right message to all the parents everywhere and we will have less number of confused parents coming to the office. Okay, now we'll get back to the topic. हमारा economics का lecture है और यहाँ पर हम कभी कभार थोड़ा बहुत time pass करते हैं. Students के लिए कुछ अलग से चर्चा होती है, कभी कभार थोड़े jokes वगैरह चलता है, हरदम तो नहीं. So we have to get back to our discussion. In our discussion we were talking about money. In money, we had spoken about all the difficulties that have arisen over a period of time. The difficulties that have arisen in barter system.
ओके, अब आगे बढ़ते हैं। तो बाटू सिस्टम की ये सारी प्रॉब्लम्स को देखते हुए नेसेसिटी वॉज फेल्ट एंड नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। सो मोर बेटर और आई वुड से मोर कन्वीनियंट मोर कंफर्टेबल फॉर्म्स ऑफ मनी वेर डेवलप्ड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम। ये ऐसे दो महीने में छः महीने में होने वाली बात नहीं थी, ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम फाइनली दैट डेवलप्ड। तो ये एवोल्यूशन जो है उसमें हम थोड़ा सा झांक के देखना चाहते हैं। इवन द डेफिनेशंस ऑफ मनी चेंज्ड अकॉर्डिंगली। फॉर एग्जाम्पल, एज एन एग्जाम्पल दो डेफिनेशन दी हुई है टेक्स्ट बुक में, वेरी फेमस इकोनॉमिस्ट बोथ ऑफ देम क्राउथर एंड वॉकर दोनों की फेमस डेफिनेशन सही है। इधर सवाल आ गया, सवाल अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आस्क व्हेन एन इकोनॉमिस्ट डेफिनेशंस आर गिवन इन इन्वर्टेड कॉमास। यहां पर दो है, किसी टॉपिक में चार भी हो सकते हैं, पांच हो सकते हैं। आर वी सपोज टू मेक बाय हार्ट ऑल ऑफ दीज एंड रिप्रोड्यूस देम इन द क्वेश्चन द आंसर बुक? नो, नॉट नेसेसरी। बट आई वुड सजेस्ट कि हर टॉपिक में जहां पर ऐसे फेमस इकोनॉमिस्ट लोगों के डेफिनेशन दिए होते हैं, कोई एक उसमें से सिलेक्ट करे जो आपको पसंद है और वो एक बाहर करके रखो। व्हेन यू आर राइटिंग द रेलेवेंट आंसर, बराबर वो डेफिनेशन विद द नेम ऑफ द इकोनॉमिस्ट इन डबल इन्वर्टेड कॉमास अगर आ गया तो एग्जामिनर के ऊपर इसका इफेक्ट अच्छा होता है। एंड दिस इज एप्लीकेबल फॉर 11th स्टैंडर्ड एज वेल एज लेटर ऑन 12th स्टैंडर्ड। HSC बोर्ड के एग्जामिनर भी सेम, तो वहां पर भी मैं फिर से उस बैच में ये इंस्ट्रक्शन रिपीट करूंगा आपके लिए। ओके, राइट नाउ वी विल टेक अ लुक एट बोथ द डेफिनेशंस। फर्स्ट डेफिनेशन गिवन बाय प्रोफेसर क्राउथर सेज दैट मनी इज एनीथिंग दैट इज जनरली एक्सेप्टेबल एज अ मीन्स ऑफ एक्सचेंज एंड एट द सेम टाइम एक्ट एज अ मेजर एंड अ स्टोर ऑफ वैल्यू। Oh, quite a few things are stated here. So, first, Krauthar is saying that money is something that should be easily acceptable as money. In any kind of transaction, any kind of exchange, buyer, seller, both should find it acceptable to give and take. So, wo money hai. Secondly, it should be anything will do, but it should be such that I can use it as a measure of value and a store of value. Measure of value, that means I can take that money concept, whatever you have, and I can make value of goods and services. And store of value means I can take this money and keep it somewhere as my value. Mere ghar ki ya mere paas hone wali value. Ki jo baad mein kabhi main use karunga. Market mein kahin par jaakar baad mein use karni hai mujhe. So I can keep it aside. Store it somewhere. Agar ye teenon cheeze aap kar sakte ho, then anything, it might be metal, it might be paper, it might be plastic, jo bhi hai chalega, that is money. Which means Krauthar is highlighting on three aspects: medium of exchange, measure of value and store of value. Ye teen cheeze jahan par milti hai usko paisa aap keh sakte ho. Walker ne bahut chota definition diya aur kuch logo ko lagta hai ki ye important nahi hoga, lekin hai. In very few words, what is Walker saying? Walker is saying money is what money does. Money is what money does. It's a very short and sweet definition. इसलिए मैं पहले सवाल पूछूंगा यहां पर. Telegram में तो हम लोग आ चुके हैं, so if online students are giving answers, I will check. And the question is, when you read this definition, money is what money does, आपको इसका मीनिंग क्या आता है? बिफोर आई एक्सप्लेन, व्हाट डज इट मीन टू यू बिफोर द टीचर एक्सप्लेन? एनी ऑनलाइन स्टूडेंट हु वांट टू आंसर, दे जस्ट हैव टू गो अहेड एंड टाइप. यस्टरडे यू विल रिमेंबर दैट ऑन योर टेलीग्राम ग्रुप I had put one message also for all the online students.
मैसेज पढ़ के बताता हूँ आपको. आई वॉन्ट 11th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स टू बी मोर इंटरैक्टिव, आस्क क्वेश्चंस, आंसर क्वेश्चंस, बी पार्ट ऑफ द होल लेक्चर, लेट्स मेक इट मोर पार्टिसिपेटिव. कम ऑन, ऐसे मैंने कहा था. तो ऑनलाइन लेक्चर्स जो सुन रहे हैं वो अभी इसी वक्त आंसर कर सकते हैं. मैं पढ़ूंगा आपका आंसर, एंड इफ यू हैव द आंसर्स हियर इन क्लासरूम, बस हाथ ऊपर करो. ओके, गुड आंसर. और कोई इन क्लास और ऑनलाइन? ऑनलाइन वाले कोई टाइप भी नहीं कर रहे हैं. एक बार व्हाट्सएप पे भी देख लेते हैं. सम स्टूडेंट्स आर देयर ऑन द व्हाट्सएप ग्रुप, वहां पे भी कोई आंसर नहीं आया है. सो वी विल गो बैक टू द टेलीग्राम ग्रुप. नो आंसर्स देयर. ओके, सो क्लासरूम में जो बैठे हैं बच्चे, उनमें से एक आंसर आ गया और वो सही भी है. व्हेन वॉकर सेज मनी इज व्हाट मनी डज, व्हाट ही मींस इज मनी शुड बी एनीथिंग दैट डज द मोस्ट बेसिक एक्टिविटी दैट मनी इज सपोज टू डू. सबसे बेसिक एक्टिविटी मनी की क्या है? मैं सोचता हूँ मनी शुड बी एबल टू हेल्प यू इन ऑल काइंड्स ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स. व्हाइल एक्सचेंजिंग गुड्स एंड सर्विसेज, वेदर यू आर परचेसिंग और सेलिंग, मनी शुड एक्ट एज अ मीडियम एंड इट शुड सॉल्व ऑल योर प्रॉब्लम्स ऑफ द ट्रेड. दैट इज वॉट इट शुड डू. Money is what money does, and as long as it is doing that, we should be happy. So, ऐसे अलग-अलग definition अलग-अलग economists लोगों ने दिए, and that on the one hand these definitions came out, on the other hand a lot of developments were occurring. So, barter के बाद उस ज़माने में राजा महाराजा होते थे ना, सारे और चारों और. So these kings had their own kingdoms, and some of the kings finally decided कि भाई ये barter तो काम नहीं कर रहा है बराबर, इसमें problems आ रहे हैं. So some kings they started to use certain types of metals as money. Little later some kings decided कि वो सिर्फ एक metal का टुकड़ा रखने से अच्छा है कि उसके ऊपर कोई एक sign हो, ताकि ये हमारे राज्य का है पता चलेगा, दूसरे राज्य का नहीं. एंड दैट्स हाउ मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ करेंसी वेयर डेवलप. फिर और आगे जाते हुए वो मेटल्स में अलग अलग वेरिएशंस करने लगे लोग, कि सोने का है मेटल तो उसकी वैल्यू बहुत हाई, सिल्वर का है तो थोड़ी कम, आयरन का कॉइन है तो कम से कम वैल्यू, वगैरह वगैरह. देन ब्रास एंड कॉपर एंड वेरियस अदर मेटल्स वेर यूज, एल्यूमिनियम से लेकर प्लैटिनम तक. All sorts of metals have been used at some point of time as money. Then further on you had paper currency, karte karte plastic currency, cyber currency tak baat aa chuki hai. We all know that. Is sab jhamele mein ek baat to hui hai. It becomes that much more difficult to precisely define money value. This is one of the fallacies of economics. Ek choti si कमी रह गई इकोनॉमिक्स में, और वो ये है वी यूज मनी वेरी फ्रीक्वेंटली एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज. ये वो सारी काम करने के लिए पैसे का काफी इस्तेमाल इकोनॉमिक्स के टेक्स्ट में भी काफी होता है, एंड येट वी स्टिल मेंटेन रीजनेबल इकोनॉमिक्स विल ऑलवेज टेल यू दैट इवन टूडे गिविंग अ प्रिसाइस डेफिनेशन ऑफ टू लाइन फॉर मनी इज डिफिकल्ट. डिफिकल्ट बिकॉज मनी परफॉर्म्स अ लॉट ऑफ रोल. और जब हम आगे का टॉपिक स्टार्ट करते हैं और इस चैप्टर में आगे बढ़ते हैं, तो आपको पता चलेगा कि आपको जो लगता है वैसा नहीं है. मनी परफॉर्म्स अ लॉट ऑफ रोल्स एंड वी नीड टू लुक एट दोज रोल्स. तो वो एक एक करके हमारा काम हो जाएगा. फर्स्ट फ्रॉम द टेक्स्ट बुक टुडे वी टेक अप द टॉपिक ऑफ नाउ टाइप्स ऑफ मनी.
कि डेवलपमेंट्स होते गए. ओके, फ्रॉम बार्टर वी वेंट अहेड एंड मेनी डेवलपमेंट्स ऑकर्ड, फाइन. बट ड्यूरिंग दिस डेवलपमेंट क्या क्या बदलाव आए ओवर द एवोल्यूशन ऑफ मनी, ये हमें अब दिखाई देगा. ओके, एंड सम ऑफ दीज आर गोइंग टू बी क्वाइट अ सरप्राइज फॉर यू. सर, एनिमल मनी, एनिमल मनी, हाँ, एनिमल मनी वॉज समथिंग दैट वॉज अवेलेबल ड्यूरिंग द बार्टर डेज ऑल्सो. बार्टर डेज में भी था एनिमल मनी. When we say animal money, what are we talking about? It's simple. There was a point of time where sheep, goat, buffaloes, horses, camels, etc. were used as money. So actually, मैं कुछ खरीदने के लिए मार्केट में जाता था उस जमाने में. मैं मतलब मैं नहीं, मैं तो आजकल के ज़माने का हूँ, उस ज़माने में जो लोग थे वो, उसमें से कोई एक बंदा जाता था मार्केट में खरीदने के लिए. He might be requiring something in the house, it might be rice, it might be wheat. साथ में पेमेंट करने के लिए पैसा तो लेके जाना चाहिए ना. तो आजकल जैसे आप एक प्लास्टिक का कार्ड लेके जाते हो या कुछ करेंसी नोट्स वॉलेट में लेके जाते हो, उस जमाने में वो कोई एक एनिमल लेके जाता था. सो इफ इट इज अ स्मॉल अमाउंट ऑफ समथिंग दैट ही वॉन्टेड टू बाय, देन ही वुड जस्ट टेक मे बी वन हैंड चिकन. तो वो एक बस उसको लेके जाता था, वो एक बर्ड छोटा सा, एंड ही वुड गिव इट टू द सेलर एंड ही वुड से इसके अगेंस्ट मुझे राइस चाहिए. एंड इफ द सेलर रियली वांटेड अ हेन, ही वुड टेक इट एज अ पेमेंट एंड गिव राइस. मतलब एक्चुअली ट्रांजैक्शन राइस की थी, राइस खरीदने के लिए पेमेंट कौन सा किया, एनिमल वॉज गिवन और अ बर्ड वॉज गिवन. सो ऑल दोज डेज वॉट एवर मनी वॉज यूज, That is termed as animal money. उसको कहा जाता है economics में. आगे जाकर और थोड़ा फर्क आ गया. And commodity money was discovered. So gradually some other commodities were beginning to be used instead of animals also in the evolution of money, in the history of money. जैसे कि एनिमल स्किन्स, एनिमल तो अलग बट स्किन्स वेर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. और स्किन्स में ग्रेडेशन भी कर सकते थे ना. इफ यू हैड अ टाइगर स्किन, वेरी इवन इन दोज डेज इट वॉज कंसिडर ऑफ वेरी हाई वैल्यू. लेपर्ड स्किन ज़रा कम वैल्यू था, हाइना स्किन और कम वैल्यू आ गई, बाइसन का स्किन और थोड़ी कम वैल्यू, ऐसे करते करते वाइल्ड बोर, रैबिट. You could take these skins because these skins also were used in those days frequently, either to make clothes or footwear, purses or hats or something or the other. So various kinds of animal skins were used or many other commodities were used. Commodities other than animals. It might be grain. It might be some commodity that is very useful in the house. Typical house mein jo instruments zaruri padte hain, usme se kuch ho sakta hai. It could be spoon, it could be knife. Various commodities have been used as money. अरे कोई भी चीज़ खरीदने के लिए जब मार्केट में जाते थे तो सेलर को जो चीज़ देते थे उसको मैं मनी कहना पड़ेगा आपको. सो इफ द सेलर वॉन्टेड अ सेट ऑफ नाइव, ओके, एंड यू आर अ फोर्जर, तो घर में आपके नाइव बहुत सारे ढेर सारे होते ही है. यू वुड पिक अप अ सेट ऑफ फाइव नाइव एंड गो टू द मार्केट एंड यू वुड चेक आपको क्या चाहिए. व्हीट चाहिए, सारे व्हीट सेलर्स के पास आप जाते थे एंड देन यू वुड रियलाइज दैट ओके देयर इज वन व्हीट सेलर हु नीड्स नाइज राइट नाउ, सो यू वुड एक्सेप्ट इट एज अ पेमेंट एंड यू ही गिव्स यू व्हीट. तो ढेर सारी मतलब उसमें लिटरली एनिमल स्किन से लेकर फेदर्स से लेकर एलिफेंट टस्क्स वेयर आल्सो यूज्ड एज मनी. राइनो होता है ना, उसका भी जो हॉर्न होता है वो काट करके मनी की तरह यूज करते थे. आई एम वेरी सॉरी टू टेल यू, फील वेरी सैड. दिस इज वन इंस्टेंस वेयर आई विल लाइक टू गिव यू वन पर्सनल एग्जांपल ऑफ माइंड फ्रॉम माय ओन पर्सनल लाइफ.
कि जंगलों में घूमने का बहुत शौक है मुझे. आई एम एक्सट्रीमली फॉन्ड ऑफ वाइल्ड एनिमल्स एंड वी कॉल देम वाइल्ड अनफॉर्चुनेटली, बट एक्चुअली दे शो फार बेटर बिहेवियरल ट्रेट्स देन सम ऑफ द पीपल शो ऑन आवर रोड्स. सीरियसली, अरे यहाँ पर हम कॉम्प्लेक्स में आते वक्त आप लोगों को देखो कितने रॉन्ग साइड से आते हैं, रॉन्ग साइड से आते हैं. इन द जंगल्स वेर आई गो, आई यूजली गो टू जंगल्स वेर देर आर लॉट ऑफ वाइल्ड एनिमल्स. अगर कोई शेर इधर से क्रॉस करता है, ऐसा नॉर्मल उसका पैटर्न है, तो वो अंदाजा उस टाइम में उधर से ही क्रॉस करेगा, उल्टा नहीं आएगा. स्ट्रिक्टली सो व्हेन वी कॉल देम वाइल्ड, एंड बाय वाइल्ड वी मीन दैट वो बिल्कुल कोई रूल्स रेगुलेशन उनके नहीं है, तो उल्टा है. जंगल के अपने अपने उसूल होते हैं, रूल्स होते हैं, रेगुलेशन होते हैं, आपको पता नहीं होगा. सो आई गो फ्रीक्वेंटली टू द जंगल, इट्स वन ऑफ माई हॉबीज, यू कैन से आई एम पैशनेट अबाउट इट, एंड दैट्स वाई आई नो वॉट इज हैपनिंग ड्यू टू आइवरी ट्रेड एंड द ट्रेड ऑफ राइनो टस्क और हॉर्न्स. वी शुड से बहुत खराब लगता है, बुरी बात है, जिसकी वजह से एक ऐसा वक्त आया था दैट द राइनो इन इंडिया वॉज वेरी क्लोज टू एक्सटिंक्शन. ये हमारा सौभाग्य है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ऑफ आसाम दोनों ने कुछ काम किया, जिसकी वजह से फिर से वो आंकड़ा बढ़ने लगा. नहीं तो एक वक्त पे, आई थिंक इट वॉज एंड ऑफ 90s एंड स्टार्ट ऑफ 2000, द नंबर्स हैड गॉन डाउन सो मच ऑलमोस्ट 23 ईयर्स बैक, कि सचमुच में ऐसा डर लगा था कि अब खत्म होने वाला है. वो प्रयास कर करके प्रोटेक्शन दे दे के उसका नंबर बढ़ाया फिर जंगलों में. सो आई नो इट्स वेरी हॉरिबल, बट वो पुराना जमाना, हम उस जमाने की बात कर रहे हैं व्हेन दीज एनिमल्स वर एबंडेंटली फाउंड ऑन द जंगल्स एंड इवन ऑन द रोड्स. आई हैव रेड अ बुक बाय सेसिल वार्ड वेयर दैट फेलो यूज टू रोम अराउंड इन इंडियन जंगल्स इन द पीरियड ऑफ अराउंड 1910 टू अबाउट 1940-50. दिस इज द टाइम पीरियड. एंड ही सेड दैट अर्लीएस्ट ऑफ माई विजिट टू इंडियन जंगल्स, दिल्ली के बाहर जब गाड़ी लेके जाते थे तो धीरे से चलानी पड़ती थी गाड़ी, बिकॉज एट वेरियस प्लेसेस अ हर्ड, मे बी 150 का हर्ड ऑफ डियर वुड क्रॉस द रोड, बोल्ड एकदम ऐसे बिंदास क्रॉस करते थे, कोई उनको कुछ नहीं करता था. लुक एट द नंबर ऑफ एनिमल्स वी हैड. चीतल जो होता है, स्पॉटेड डियर, स्पॉटेड डियर कैसे 50 का हर्ड आपके सामने से क्रॉस कर रहा है. आज स्पॉटेड डियर देखने के लिए कहाँ कहाँ जाना पड़ता है आपको, डीप इन टू द जंगल, एंड ओनली इन पर्टिकुलर जंगल्स यू फाइंड इट. और तब ये जमाना था. सो इन दोज डेज दीज एनिमल्स वर अबंडेंटली फाउंड, हंटिंग एंड पोचिंग वॉज फ्रिक्वेंटली डन. तो उस जमाने में क्या हुआ कि एनिमल के स्किन्स होते हैं, आइवरी होता है, टस्क होते हैं, सम एनिमल्स हैव गॉट हॉर्न्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर सम अदर पर्पज. सो ऑल सच कमोडिटीज हैव बीन यूज ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम एज मनी, एंड ऑल ऑफ दैट शुड बी कॉल्ड एज कमोडिटी मनी. देन इट वॉज इवेंचुअली रिप्लेस बाय मेटेलिक मनी. मेटेलिका नाम का ग्रुप है, रॉक ग्रुप. रॉक म्यूजिक की बात बाद में कर सकते हैं. लेट्स जस्ट लुक एट व्हाट इज मेटेलिक मनी. अभी अभी जो बताया दैट इवेंचुअली सम किंग्स एंड क्वींस डिसाइडेड दैट इफ मनी इज गोइंग टू बी यूज फ्रीक्वेंटली इन द मार्केट, तो एक काम करते हैं, वी विल मेक यूज ऑफ पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ मेटल्स, पर्टिकुलर पीसेस ऑफ मेटल्स, उसके शेप्स, उसके साइजेस तय किए और उसके मुताबिक वो हम यूज करेंगे. सो मेटल्स फ्रॉम कॉपर, ब्रास, राइट अप टू आयरन, सिल्वर, गोल्ड, मैंने जैसे बताया सारे के सारे मेटल्स कभी ना कभी कहीं ना कहीं एज मनी यूज हो चुके हैं. एंड आई एम वेरी हैप्पी टू टेल यू दैट दिस इज वन फॉर्म और टाइप ऑफ मनी विच वी स्टिल यूज इन द मार्केट. आज भी कॉइन्स होते हैं, किसी भी देश में जाओ
और वो कॉइन्स मेटल के ही होते हैं, भले आज एल्यूमिनियम और स्टील ज़्यादा यूज होता है एज कम्पेयर टू ब्रास और कॉपर, बट वी यूज मनी इन द फॉर्म ऑफ मेटल्स. मेटेलिक मनी स्टार्टेड टू टेक प्रेसिडेंस. तो उसमें भी कितने फर्क हो गए ना, पहले पहले जो मेटेलिक मनी आया वो कुछ नहीं, वॉट एवर शेप्स देवर जस्ट पीसेस ऑफ मेटल यूज एज मनी. देन सम किंग्स एंड क्वींस डिसाइडेड नहीं, इन शेप्स को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं, साइजेस को कंट्रोल करके उसका डिनोमिनेशन चेंज कर सकते हैं. बड़ा पीस गोल्ड का है, बड़ा पीस है हायर वैल्यू, छोटा पीस लेसर वैल्यू, ये भी कर सकते हैं. देन इवेंचुअली उसके ऊपर एम्बॉस करने लगे, एम्बॉसिंग अ नंबर ताकि उसका डिनोमिनेशन हो, दैट्स हाउ द कॉइन्स वर डेवलप्ड इवेंचुअली. सो ऑल ऑफ दैट इन दोज डेज वाज कॉल्ड एज मेटालिक मनी. मेटालिक मनी से एक बात हो गई और वो है मेटालिक कॉइन्स टू बी स्पेसिफिक. पीपल में आस्क मेटालिक मनी और मेटालिक कॉइन्स में फर्क क्या है, मैं चाहता हूं कि पहले आप बताओ. व्हेन आई कॉल समथिंग एज मेटालिक मनी एंड देन आई इवेंचुअली कॉल एज समथिंग एज मेटालिक कॉइन्स, फर्क क्या है? एग्री, आई एग्री विथ योर आंसर. ऑनलाइन का कोई आंसर देखा तो नहीं है, लेकिन एक बार चेक तो कर सकते हैं. किसी ने आंसर देना चाहिए तो अगर आपके पास है आंसर तो दे दो ऑनलाइन. टूल बी क्विक. कोई नहीं टाइप कर रहा है, छोड़ दो, हम कंटिन्यू करते हैं. सो यू आर राइट, वी आर डीप इनटू हिस्ट्री हियर. When we say metallic money, it just means metals used as money. When I say metallic coins, usko ek identity aati hai. So whenever I use the terms metallic money, question paper mein yaad rahe, you are not talking about any identity given to those pieces of metal. But when we talk about metallic coins, coins kahan hai, ye shabd jaise hi aa gaya. You are talking about someone, some kingdom, some nation giving that metal some clear-cut identity and some clear-cut denomination. ये दो चीजें आती हैं जो coins में पक्का होती है. So coins would be of specific shapes, coins would have a specific kind of lettering on them, design on them. अशोक स्तंभ जो होता है हमारे कॉइन्स के ऊपर भारत में, तो ऐसा कोई डिज़ाइन उधर आएगा. कई बार आपको अलग अलग कॉइन्स पे दिखाई देगा, कोई फूल होता है, कोई पक्षी होता है कॉइन के ऊपर. सो देयर समथिंग डिजाइन देयर, एम्बॉस देयर टू गिव इट अ स्पेसिफिक आइडेंटिटी. मैनी कॉइन्स हैव गॉट नंबर प्रिंटेड ऑन देम, 10, 20, 30, 40 जो भी है, टू क्लियरली से दैट दिस इज ऑफ दिस पर्टिकुलर वैल्यू. उसको बोलते हैं डिनोमिनेशन. तो ये सब कॉइन्स में आता है, सिर्फ मेटालिक मनी जिसको कहते हो उसमें तो नहीं आता. नाउ मेटालिक कॉइन्स भी जो कहते हैं उनके फिर सब टाइप्स भी होते हैं. सो व्हाट आर द सब टाइप्स ऑफ मेटालिक मनी एंड वी विल टॉक अबाउट एटलीस्ट टू ऑफ दोज विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर टेक्स्ट बुक. वन इज स्टैंडर्ड और फुल बॉडीड. तो फोर्थ पॉइंट के नीचे ए लिखो, स्टैंडर्ड और फुल बॉडीड मनी. फुल बॉडीड मनी फुल बॉडीड मनी का अर्थ होता है फेस वैल्यू is equal to intrinsic value. अगर आपका इंग्लिश अच्छा है, इकोनॉमिक्स दो मिनट के लिए छोड़ दो, इंग्लिश अच्छा है 24 तो भी समझ जाओगे आप. लेट मी रिपीट, वॉट इज अ फुल बॉडी, वॉट इज कॉल्ड ए स्टैंडर्ड मनी. वेल इन दैट केस कॉइन ऐसा है वेर इंट्रेंसिक वैल्यू इज द सेम एज फेस वैल्यू. सो क्वेश्चन इज दैट, एंड द क्वेश्चन इज
What do you mean by face value? ये तो नहीं पूछूंगा, वो तो सबको पता है. On the face of the coin, whatever is printed value is the face value. 50 पैसे का coin है तो face value 50. 1 रुपए का coin है तो face value is 1 रुपी. ये तो आप जानते हैं, that is face value. Intrinsic value का मतलब बताइए. Tell me the meaning of the term intrinsic value in case of coins. Okay? That's a reasonably correct answer. क्लास में झट से आंसर्स आ रहे हैं, झट से कोई ना कोई आंसर करता ही है इनमें से. आप लोग, हाँ मैं आपकी बात कर रहा हूँ, ये हमारे ऑनलाइन वाले, आप सोचो आपकी इंटरेक्शन नहीं हो रही है. क्यों नहीं हो रही है आप सोचो. Okay, those who are watching recorded lecture, suppose not live, but recorded you are watching later. You can also ask questions. उसमें क्या है? Telegram app के ऊपर पूछो, WhatsApp के ऊपर पूछो, wherever you want to ask, just keep asking your questions and answering questions also. तो इनका आंसर बराबर है. Intrinsic value means the value of the ingredients used in making the coin and the entire production process. Coin जब तैयार किया जाता है तो उसको तैयार करने की भी तो एक कीमत है ना. If you make a silver coin, the value, intrinsic value will be more than making a steel coin. क्यों? Simple सी बात है, steel सस्ते में मिलता है as compared to silver. Silver उससे महंगा है. So intrinsic value talks about what metal was used, how it was prepared, उसमें खर्च कितना हुआ उस कॉइन को तैयार करने में, फिजिकली खर्च कितना हुआ. That is the intrinsic value. And full bodied money is one where intrinsic value is same as face value. कि वो कॉइन तैयार करने के लिए अगर 1 रुपए का खर्च हुआ तो face value भी 1 रुपया. Intrinsic value 1 rupee, face value 1 rupee. This is full bodied money, sometimes called as standardized coins. Book mein bhi kaha hai na, standard, likha hai, title mein likha hai, standard or full bodied coins. Full bodied coins are those whose face value is equal to their intrinsic value. Same, jo maine kaha wahi textbook ne kaha hai. Some students might have the feeling कि नहीं सर, लेकिन कोई भी कॉइन में तो ऐसा ही होगा ना. नहीं, there are certain coins where the face value and intrinsic values are different. और वो है B. A आपने लिखा था standard और full bodied coins. B लिखो token coins. Token coin, where the face value is not the same as intrinsic value. Aapka andaza kya hai? Andaza. Do you think the face value will be greater or intrinsic value will be greater? Aaj ye barabar kaha. So these are coins which normally we see nowadays all around us, where the face value is higher than the intrinsic value. उसको टोकन कॉइन्स कहा जाता है. एंड इन अ मोर प्रेजेंट डे एनवायरमेंट एवरीवेयर अराउंड द वर्ल्ड यू कैन सी दीज वेरी फ्रीक्वेंटली. फेस वैल्यू ज्यादा होती है, इंटेंसिक वैल्यू उतनी नहीं है. 5 रुपए का हमारा जो कॉइन है ना आजकल का, वो तैयार करने में 5 रुपए खर्च नहीं होता. मैंने चेक किया पर कॉइन क्या है ना, द नंबर्स ऑफ कॉइन्स दैट आर प्रोड्यूस्ड एट द टाइम बाय द गवर्नमेंट इज सो ह्यूज कि पर कॉइन उसकी कॉस्ट काफ़ी कम आती है बिकॉज ऑफ दैट. तो सारे खर्च उसमें यूज होने वाला मेटल ये वो सब भी अगर आपने ऐड किया तो ज़्यादा से ज़्यादा 2-2.5 रुपये की कीमत है उसकी तैयार करने में. सो द इंट्रेंसिक वैल्यू फॉर अ 5 रुपी कॉइन इज बैली 2 रुपीज एंड सम पैसे. फेस वैल्यू कितनी है? 5. Face value is greater than the intrinsic value. कई बार ऐसे होता है. एंड देन यू इमेजिन 20 रुपी का भी कॉइन आ चुका है,
उसमें तो और डिफरेंस ज़्यादा आएगा. मैंने वो चेक नहीं किया पर्सनली, बट आई एम श्योर बिकॉज द फेस वैल्यू इज 20. अंदाजा है मेरा, इंट्रिंसिक वैल्यू 4-5 रुपये से ज़्यादा नहीं हो सकती उसकी पर कॉइन. सो दैट मीन्स दीज आर ऑल केसेस ऑफ टोकन कॉइन्स एंड नॉट फुल बॉडीड कॉइन्स. तो ऐसे मेटल मनी में मेटल कॉइन्स आ गए, और मेटल कॉइन्स में भी दो टाइप आ गए जो हमने देखे. द नेक्स्ट डेवलपमेंट वॉज वेरी ऑब्वियस एंड दैट वॉज पेपर मनी. पेपर मनी, सो इंस्टेड ऑफ मेटल्स इन सम नेशंस इवेंचुअली पीपल स्टार्टेड टू यूज, गवर्नमेंट स्टार्टेड टू यूज अ सर्टन पीस ऑफ पेपर विथ अ स्पेसिफिक डिजाइन एंड प्रिंटिंग एज मनी. इन प्रेजेंट डे वी कॉल देम एज करेंसी नोट्स. तो करेंसी नोट्स का निर्माण हो गया एंड दैट केम मोर एंड मोर इन टू, इनफैक्ट करेंसी नोट्स बिकेम सो फेमस दैट दे इवेंचुअली क्रॉस द मेटेलिक कॉइन्स ऑल्सो. मेटेलिक कॉइन्स से भी ज़्यादा वैल्यू पेपर करेंसी की होती है किसी भी देश में जाओ आप. अर्लियर वेन पेपर वॉज नॉट यूज, तब सोच क्या थी मैं बता रहा हूँ आपको. पहले पहले जब पेपर वॉज नॉट यूज एज मनी, लोग सोचते थे एक तो पेपर है कभी भी फट सकता है, सेकेंडली उसके ऊपर प्रिंटिंग करना भी उस दिनों में मुश्किल होता था. सो फर्स्ट ऑफ ऑल देर वेर प्रॉब्लम्स ऑफ प्रिंटिंग एंड सेकेंडली देर वेर प्रॉब्लम्स ऑफ द क्वालिटी ऑफ पेपर इटसेल्फ. एंड पेपर करेंसी डेवलप, वंस दैट टेक्नोलॉजी डेवलप वेयर बेटर क्वालिटी पेपर कैन बी मैन्युफैक्चर्ड विच इज मच बेटर टू यूज एंड इट कैन हैव इट्स ओन प्रिंटिंग इजीली. वैसे करते करते पेपर करेंसी आ गई. पेपर करेंसी एंड कॉइनेज इज रिलीज्ड बाय द सेंट्रल बैंक इन दैट कंट्री. ध्यान में रहे, जरूर गवर्नमेंट की मदद से या गवर्नमेंट के साथ वार्तालाप करके कंबाइंड डिसीजन होता है वो जरूर, बट द इवेंचुअल टास्क इज गिवन टू द सेंट्रल बैंक. हर एक देश में एक टॉप लेवल की बैंक होती है, इट्स कॉल्ड एज द एपेक्स ऑफ द बैंकिंग स्ट्रक्चर. इट इज कॉल्ड एज द मेन पावर, द अथॉरिटी ऑफ द बैंकिंग स्ट्रक्चर विच इज द सेंट्रल बैंक इन दैट पर्टिकुलर कंट्री. In United States, it is called as the Federal Reserve. In England, they have a bank called as Bank of England. Sweden mein jaoge, so there is a bank called as Riksbank. Bharat mein aate ho to, kya baat hai? Sare bachcho ko maloom hai. Very good. General knowledge. Reserve Bank of India, hamari, RBI. Top level authority. That's why called as apex of the banking structure. Apex matlab sabse top level. Now that central bank is given the authority of creating the actual coins, most of the coins and the paper currency also. So aise badlav hote gaye aur badlav hue. Dekho, bank money or क्रेडिट मनी गॉट क्रिएटेड ऑल्सो. बैंक मनी और क्रेडिट मनी, ये तो जादू का काम है, इसमें जादू होने वाली है. 1000 रुपये की वैल्यू एक्चुअल करेंसी और उसके आधार पे ट्रांजैक्शंस हो सकती है 10,000 रुपये की भी, ऐसी जादू. सो एक्चुअल इफेक्ट इज ऑफ यूजिंग सपोज 10,000, बट करेंसी एक्चुअल उसमें हेल्ड करेंसी कितनी है तो 1,000 की भी हो सकती है. दैट काइंड ऑफ मनी डेवलप वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट, बैंक्स एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स एंड गिविंग अवे लोन. वो जो बेसिक बैंक की प्रोसीजर होती है उसमें मनी सप्लाई क्रिएट हो सकता है. That money supply is called as credit money, where the word credit means loan. ये नोट किया जाए, ये पूरे सिलेबस में काम आएगा बाद में. So credit means in this case loans. Loans की बात कर रहे हैं हम लोग. Banks
गिव लोन्स टू कस्टमर्स, लेकिन जरा उसकी डिटेल प्रोसीजर आपको बताता हूँ, थोड़ी ज़्यादा डिटेल बाद में आएगी और सबसे ज़्यादा डिटेल 12th स्टैंडर्ड के सिलेबस में आएगी, तो इसीलिए बेसिक इधर दिया हुआ है 11th में. अ कस्टमर कम्स टू द बैंक एंड ही मेक्स अ डिपॉजिट ऑफ 1000 रुपीज, फॉर एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल है, 1000 रुपीज करेंसी लेके आया हो, 500 के दो नोट, और उसने बैंक में डिपॉजिट किया. दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट दिस करेंसी हैज एंटर्ड इनटू द बैंकिंग सिस्टम. सपोज आरबीआई से मुझे मिला और वो कस्टमर ने डायरेक्टली बैंक में डाल दिया वो पैसा 1000 रुपये. करेंसी कितनी है यहाँ पर? 1000. ओके, बैंक क्या करती है? बैंक इज सपोज टू कीप सर्टन पार्ट ऑफ इट विद देमसेल्फ कंपल्सरीली. ये कायदा कानून है इस देश का, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक्ट एंड द बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट दोनों, दोनों के फेमस शॉर्ट फॉर्म्स भी है. वन इज कॉल्ड एज द आरबीआई एक्ट एंड द सेकेंड वन इज कॉल्ड एज बीआरए एक्ट. उसके अलग अलग अर्थ होते हैं मुझे मालूम है, बट द पॉइंट इज अंडर बोथ दिस एक्ट द सेंट्रल बैंक इज गिवन द पावर टू कंट्रोल द बैंकिंग सेक्टर. और एक कंट्रोल ये होता है कि जब ऐसे 1000 रुपये बैंक को मिले तो सब 1000 रुपये लेकर वो लोन नहीं दे सकते किसी को, कुछ पैसा उनको अपने पास रखना पड़ता है कंपल्सरी. उसके डिटेल्स तो बाद में आ जाएंगे. देयर इज अ स्पेसिफिक पॉलिसी कॉल्ड एज मॉनिटरी पॉलिसी. अंडर दैट पॉलिसी द आरबीआई क्लियरली टेल द बैंक, एवरी बैंक, कोई भी बैंक हो, उनके बैलेंस शीट में वो दिखना ही चाहिए कि इतने ये जो 1000 रुपये आए उसमें से ये परसेंटेज आपने खुद के पास रखा. ठहरो, और एक परसेंटेज होता है जो आपको आरबीआई के पास रखना है. दिस इज ऑल्सो ट्रू फॉर वर्चुअली ऑल द नेशंस. ऐसे नहीं कि सिर्फ भारत में हो रहा है. तो 1000 में से कुछ रुपए बैंक और आरबीआई के पास ही रहे, और उसके अलावा जो अब है सरप्लस अमाउंट, दैट कैन बी गिवन अवे एज लोन. सपोज आई एम जस्ट कंटिन्यूइंग विद द एग्जांपल, कि सोच लो 1000 में से 100 रुपए या तो बैंक या आरबीआई के पास कंपल्सरी रखने पड़े, विच मीन्स 900 कैन बी गिवन नाउ एज अ लोन टू एनी कस्टमर. पहले जो कस्टमर ने डिपॉजिट किया उसका पैसा कितना है बैंक में? 1000. नाउ 900 इज गिवन एज अ लोन टू सम कस्टमर. दैट मीन्स दैट कस्टमर कैन ड्रॉ चेक्स और मेक पेमेंट्स अप टू 900 रुपीज. दिस फर्स्ट कस्टमर इज ऑलरेडी यूजिंग इज 1000. अब यह 900 रुपए वाले ट्रांजेक्शन कर सकता है, तो इफेक्टिव मनी सप्लाई कितना हुआ? 1900 हुआ ना. सो सम मनी इज गेटिंग क्रिएटेड हियर. दिस इज कॉल्ड एज क्रेडिट मनी. वो 900 वाला जो है ना, वो उसका पैसा खुद का नहीं है, वो बैंक ने क्रेडिट दिया है उसको. क्रेडिट मीन्स लोन, मैंने पहले ही बताया. सो सच मनी इज कॉल्ड एज क्रेडिट मनी, और यू कैन कॉल इट बैंक मनी, तो भी चलेगा. अब वो 900 रुपये वो बंदे ने अपने बैंक के अकाउंट में डाल दिए. ओके, पहले जो 1000 रुपये आए उसका नाम है प्राइमरी डिपॉजिट, क्योंकि वो बैंकिंग सेक्टर में पहली बार आए. अब 900 से लेकर आगे जो भी होता जाएगा इट्स कॉल्ड ए सेकेंडरी डिपॉजिट. एंड दैट्स व्हाई मेनी टाइम्स वी से क्रेडिट मनी इज नथिंग एल्स बट कन्वर्जन ऑफ प्राइमरी डिपॉजिट्स इनटू सेकेंडरी डिपॉजिट. ऐसा भी कह सकते हैं, 900 रुपए का सेकेंडरी डिपॉजिट किया उस बंदे ने अपने अकाउंट में, वो बैंक ने क्या किया, 90 रुपीज रखे अपने पास आरबीआई कुल मिलाकर 90. ओके, वो परसेंटेज रहा आरबीआई ने जैसे भी अनाउंस किया है, और वॉट एवर इज द सेंट्रल बैंक इन दैट कंट्री. सो 90 फॉर एग्जाम्पल दे केप्ट असाइड. सो 810 रुपीज दे कैन गिव अवे एज लोन टू सम कस्टमर. तो दे दिया उन्होंने 810 का लोन किसी को. तो पहले 1000 रुपये इस सिस्टम में आए थे,
900 का क्रेडिट मनी हुआ, नाउ देयर इज एडिशनल क्रेडिट मनी वर्थ 810. ऐसे तो ये आंकड़ा जीरो होने तक ये चलता रहेगा. एट एवरी स्टेज सम मनी विल बी हेल्ड बाय द बैंक और द सेंट्रल बैंक एंड द रेस्ट विल बी गिवन अवे एज लोन क्रेडिट. ऑल ऑफ दिस विच इज मनी क्रिएटेड आउट ऑफ दैट क्रेडिट, बैंक क्रेडिट, इज देन गोइंग टू बी कॉल्ड एज आइदर बैंक मनी और क्रेडिट मनी. इतना सिंपल है. एंड सम ऑफ यू माइट नॉट नो दिस, लेकिन बात करते करते मैंने मालूम है आपको क्या बताया. आई टोल्ड यू वन ऑफ द बिगेस्ट सीक्रेट्स ऑफ द बैंकिंग सिस्टम इटसेल्फ. दैट्स एग्जैक्टली व्हाट इज द मेन पार्ट ऑफ द बैंकिंग बिजनेस. ये जो सबसे सक्सेसफुली कर पाया वो अच्छा बैंकर माना जाता है. और जिसने ये करते वक्त गलतियां की उसको अंदर भी डाल सकते हैं बैंकर को. भारत में कई सारे बैंकर अंदर बैठे हुए हैं अलग अलग जेल्स में, क्योंकि ये काम करते वक्त कुछ तो घफला किया था इन लोगों ने. समथिंग विच वॉज नॉट अकॉर्डिंग टू द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ दिस नेशन. ओके, सो दैट काइंड ऑफ मनी वी आर टॉकिंग अबाउट विच इज बैंक मनी और क्रेडिट मनी. इससे लेकर नेक्स्ट टाइप आ गया एंड दैट इज प्लास्टिक मनी. दिस इज द वन दैट ऑल ऑफ यू नो द बेस्ट. आप इस पैसे को भली भांति जानते हो. कैसे जानते हो? अरे मुझे मालूम है ना. आप अब एग्जांपल देखिए, अपने पापा के पीछे पड़ जाते हो, मुझे ये चीज चाहिए, मतलब चाहिए. पापा कहते हैं नहीं भैया देखो बहुत महंगा है. और वो चीज़ लेके आप करोगे क्या? तो एक इंस्ट्रूमेंट लेकर उस मॉनिटर के सामने बैठोगे और दिन भर गेम खेलोगे. प्ले स्टेशन चाहिए आपको, कौन सा वर्जन, 5 या उससे भी आगे कुछ आया है मुझे मालूम नहीं. 5 तक मैंने फॉलो किया था. ओके 5 है लेटेस्ट. अच्छा तो उसकी कुछ कीमत होगी 40-50 हज़ार, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन. सपोज 45,000 पकड़ते हैं. तो पापा सोच रहे हैं कि यार 45,000 रुपये की चीज़ लेकर ये सिर्फ गेम खेलता बैठेगा एक तो, और दूसरी इन हिज फाइनेंसेस 45,000 साउंड्स टू बी अ प्रीटी बिग अमाउंट ऑफ मनी. तो फाइनली पापा ने आपको कहा अगर तेरे 12th स्टैंडर्ड के इतने मार्क्स आए और अगर तू सीए फाउंडेशन कर रहा है वो पहले ही अटेम्प्ट में क्लियर कर गया तो देता हूँ चलो तुम्हें प्ले स्टेशन. फिर क्या है, बंदे ने पूरा साल पूरा मोटिवेशन आ गया उसको, फुल ईयर वर्क वेरी हार्ड, 12th स्टैंडर्ड, ब्रिलियंट मार्क्स, सीए फाउंडेशन का रिजल्ट लगा, क्लियर द फर्स्ट अटेम्प्ट, पापा के पास फिर से जाकर बैठे. याद आ रहा है पापा? पापा ने बोला क्या आप भूल गए? मैं नहीं भूला. अरे क्या बेटा बता तो सही. अब बताता हूँ. नाउ यू आर इन द कंट्रोलिंग पोजिशन फॉर अ चेंज. आपने कहा था कि अगर ये हुआ तो मैं आपको प्ले स्टेशन दूंगा. पापा ने ऐसा किया क्योंकि याद आ गया ना उनको. वो बोले ठीक है, आई एम अ मैन ऑफ माई वर्ड्स, इफ आई प्रॉमिस यू ऑफ कोर्स आई डिलीवर. लेकिन देखो बेटा प्रॉब्लम ये है, ऐसे 45,000 की कैश वगैरह तो घर में हम रखते नहीं, आजकल कोई भी नहीं रखता. 1,000-1,500 भी रखते तो बहुत हो गया. सो मेनी ऑफ ट्रांजेक्शन्स आर बीइंग डन ऑनलाइन, कौन रखता है इतनी कैश 45,000 वगैरह. तो पापा ने कहा इतनी कैश तो है नहीं, तो बाद में मैं कैश विड्रॉ करके तुम्हें दे देता हूँ. आपने जिद पकड़ ली, नहीं नहीं मुझे अब भी चाहिए, मैं अब भी जाऊँगा शॉप में, मैं सब इंक्वायरीज करके आया हूँ, आई नो द शॉप, आई कैन, इट्स ऑन वॉकिंग डिस्टेंस फ्रॉम आवर हाउस, आई जस्ट गो देयर बाय इट एंड कम बैक. पापा ने कहा अभी 7 बजे शाम के, कोई भी बैंक खुला नहीं, विड्रॉल करने के लिए जाओ तो कोई ATM भी आसपास नहीं है, जाने तो नकल देता हूँ परसों देता हूँ. आपने कहा नहीं अभी. तो फिर पापा ने क्या किया, पॉकेट में से एक प्लास्टिक का टुकड़ा दिया आपको और बोला ठीक है दैट इज हिज क्रेडिट कार्ड, ये लेके जाओ. और शॉप वाले को बोलो कि उसके मशीन में से घुमाएं. तो 45,000 का पेमेंट हो गया ना. दैट मीन्स दैट पीस ऑफ प्लास्टिक विच यू कॉल एज क्रेडिट कार्ड यू आर यूजिंग टू बाय द प्ले स्टेशन. सो यू परचेज द प्ले स्टेशन, यू आर पेड नॉट
मेटल कॉइन्स लेके गए ना, पेपर करेंसी लेके गए, ट्रांजैक्शन तो हो गया ना भाई, बैंक में से 45,000 डायरेक्टली ट्रांसफर हो गए उस शॉप को, पापा के मोबाइल पे मैसेज भी आ गया, बैंक हैज ट्रांसफर, तो मनी इज पेड. Money was paid in the form of a plastic card with a particular code on it which the machine could read. And there was a particular number, pin number, ये वो सब सारे security के सुविधा जो होती है वो use करके जैसे ही transaction का वो procedure complete हो गया, shop ने कहा कि ये बक्सा लेके जाओ आपका. और फिर क्या है, घर में आकर फिर full on कोई war game होता है आपका, वो शुरू. प्ले स्टेशन आपका हाई डेफिनेशन टीवी के ऊपर लगा के मजा आता है ना. अच्छा ओके. सो इन माय एग्जांपल व्हाट हैपेंड वाज यू हैव यूज्ड व्हाट इज कॉल्ड एज प्लास्टिक मनी. सो दैट्स कॉल्ड एज प्लास्टिक मनी. क्रेडिट कार्ड्स, डेबिट कार्ड्स जो भी होते हैं दे आर एग्जांपल्स ऑफ प्लास्टिक मनी. उससे भी आगे गया ना मामला, प्लास्टिक मनी पे आकर रुका कहाँ है मामला, उससे भी आगे गया. एंड वी इवेंचुअली डेवलप इलेक्ट्रॉनिक मनी. आप लोग इसको भी भली भांति जानते हो. यू आर अ जनरेशन विच इज क्वाइट यूज टू ऑल ऑफ दीज फॉर्म्स ऑफ मनी. एट टाइप्स ऑफ मनी यू से सर, बट द एट टाइप यू हैव नॉट एक्सप्लेन. हाँ, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप में से कोई पहले एक्सप्लेन करे. यू आर ट्यून्ड इनटू दिस, यू आर यूज्ड टू इट. सो यू आर अ जनरेशन विच वॉज ब्रेड एंड ब्रॉट अप ऑन दिस, ऐसा कहूँ तो भी चलेगा. तो आप में से कोई आंसर करे, व्हाट डू यू मीन बाय इलेक्ट्रॉनिक मनी. यूपीआई पेमेंट, मस्त आंसर मिल गया हमें. और कोई इधर आंसर अगर दे दे और हम ना देखे ऐसा नहीं होना चाहिए. Anyone typing? No one is typing. अरे बाप रे, अरे टाइप क्यों नहीं कर रहे हो भाई, जो भी आंसर है टाइप करो ना. एनी आंसर दैट यू वॉन्ट टू गिव, वॉट डू यू मीन बाय इलेक्ट्रॉनिक मनी, ऐसा सवाल है. एक बार व्हाट्सएप के ऊपर फिर भी देख लेता हूँ. किसी ने ऐसा भी आर्ग्यू नहीं करना चाहिए कि व्हाट्सएप के ऊपर मैंने आंसर दिया था, व्हाट्सएप ग्रुप मिल गया उस पर भी आंसर नहीं है तो फिर से जाते हैं टेलीग्राम में, उधर कोई आंसर आ गया क्या, नहीं कोई. एंड इवन इफ यू आर टाइपिंग आई कैन सी दैट, नो वन इज टाइपिंग, आई डोंट नो व्हाई. ओके चलो ठीक है. सो बट एनीवे क्लास में तो आंसर हमें मिल गया है जो बराबर है. आपने यूपीआई पेमेंट्स कहा, आई नॉट यूज दैट एग्जैक्ट टर्म, बट आई से द डिजिटल वर्ल्ड हैज डेवलप्ड इन सच अ वे मेकिंग यूज ऑफ इंटरनेट कनेक्शन. वो जरूरी है, ये पॉइंट नंबर 8 में वो बहुत जरूरी है. मेकिंग यूज ऑफ प्रॉपर इंटरनेट फैसिलिटीज and making use of certain electronic devices, that is the second important thing. I repeat, पहले तो एक अच्छा खासा इंटरनेट कनेक्शन जरूरी है इस पैसे के लिए, और दूसरी बात एक अच्छा खासा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आपके पास होना चाहिए. इट कुड बी योर मोबाइल फोन, इट कुड बी अ टैबलेट दैट यू यूज, इट कुड बी योर लैपटॉप. अरे आजकल तो डिजिटल वॉलेट नाम का भी कॉन्सेप्ट आया है, सुना होगा आपने. डिजिटल वॉलेट, वेल देयर इज अ स्पेसिफिक अकाउंट टू विच इट इज अटैच्ड, और वो एक वॉलेट ही होता है आपके पास लिटरली. उसमें से जो चाहे वो पेमेंट्स आप कर सकते हो, सारे डिजिटल पेमेंट हो जाएंगे. सो ऐसे अलग अलग सुविधा या डिवाइस होते हैं. सो यू यूज दैट डिवाइस एंड यू आर मेकिंग द पेमेंट. लाइक यू सेड, द मोड ऑफ पेमेंट यूज कुड बी इन इंडिया समथिंग कॉल्ड एज यूपीआई. टोटल डिजिटल पेमेंट होता है. डिजिटल पेमेंट के ढेर सारे फायदे हैं. सबसे बड़ा फायदा ये है जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जो है, उन्होंने ये सपना देखा था कि ज्यादा से ज्यादा पेमेंट डिजिटल हो भारत में,
इसके लिए उन्होंने डिजिटल ट्रांजेक्शन्स को बढ़ावा देना शुरू किया. कब? ही बिकेम द प्राइम मिनिस्टर इन 2014 एंड दिस एनकरेजमेंट स्टार्टेड सिंस 2015. बट इन 15 मेनी ऑफ द फैसिलिटीज वेर स्टिल नॉट नीटली डेवलप्ड. सो बाई 2016 the facilities also started to get developed in the urban areas. By 17, even in the rural areas. Dekhte dekhte by 2018-19, itne transaction digitally hone lage. Ki jinhone pehle 2014 mein doubt kiya tha, suspect kiya tha, ya Pradhan Mantri ko rok tok ki thi, galat type ki galiya dekar bataya tha ki kya pagal hai yaar. Unki vision kaisi thi dekho, ye main bata raha hu aapko. Party chhod do, you may be BJP supporter, Congress supporter, jo bhi hai mujhe chalega. सब कुछ हमारे ही है, प्रधानमंत्री भी हमारे हैं. तो यू शुड नॉट थिंक इन टर्म्स ऑफ बीजेपी एंड कांग्रेस व्हेन सच एन एग्जांपल कम्स अप. ये पॉलिटिक्स का डिस्कशन नहीं है, इकोनॉमिक्स की बात हो रही है, विजन की बात हो रही है. वो क्या सिर्फ मोदी साहब का नहीं है विजन? तो पहले पीवी नरसिंह राव हमारे प्रधानमंत्री थे, उनके पास भी विजन अच्छा था. तो वो तो कांग्रेस के थे, ये बीजेपी के है. मतलब क्लियर बात हो गई कि अगर टीचर दोनों के नाम ले रहा है तो पॉलिटिक्स का डिस्कशन नहीं कर रहा है. आई एम सेइंग हूएवर दैट पार्टी माइट बी, द प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर, आई रिमेंबर इन द पार्लियामेंट ही स्टूड अप एंड व्हेन ही सेड कि ज्यादा से ज्यादा डिजिटल ट्रांजैक्शंस पे मैं जोर देने वाला हूं, तो कई पार्लियामेंट के लोग, बाहर के लोग अन पार्लियामेंट्री लैंग्वेज यूज करके क्या क्या बोल गए थे. उनके पास विजन था, वो बोले थे कि नहीं, एक दिन आएगा कि आप नारियल खरीदने के लिए गार्डन के बाहर जाओगे. वो नारियल वाला होता है ना, बेचारे के सब पास एक छोटी सी वो हैंड ड्रिवन कार्ट होती है, उसका मशीन भी नहीं है कोई, उसके ऊपर वो नारियल रखता है और वो पीते हो आप उधर खड़े रहकर. वो भी डिजिटल पेमेंट एक्सेप्ट करेगा. आई रिमेंबर पी चिदम्बरम, सच अ फेमस इकोनॉमिस्ट, हैड क्रिटिसाइज द प्राइम मिनिस्टर सेइंग कि ये पागल हो चुका है इंसान, नारियल वाला कैसे डिजिटल पेमेंट करेगा. आज की तारीख में किसी भी गार्डन के बाहर जाओ आप, नारियल वाले के पास स्कैन होता है. मैं मोबाइल लेता हूँ, जब नारियल खरीदता हूँ तो वो स्कैन करता हूँ, उसको पेमेंट कर देता हूँ, वो बोलता है हो गया तेरे दो नौ नारियल, 50-50, 100 रुपए आपने दे दिए, वो नारियल खा लो. डिजिटल पेमेंट घर घर में, गांव गांव में, शहर शहर में ये पेमेंट्स हो रहे हैं. फ्रॉम अ स्मॉल पेमेंट ऑफ 50 रुपीज फॉर अ कोकोनट टू 50 लाख रुपीज फॉर अ फ्लैट दैट यू आर बाइंग, कोई भी पेमेंट हो सकता है डिजिटली. आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है, बैंक को आपके पास आने की जरूरत नहीं है, वॉलेट में हाथ डालने की जरूरत नहीं है, करेंसी नोट्स बाहर आने की जरूरत नहीं है. 50 लाख पेमेंट जब आप करते हो करेंसी में, अगर करना हो तो एक बड़ी बैग लेके जाना पड़ेगा, वही रिस्क कितना बड़ा है. कोई चुरा लेगा बैग तो गया सब, 50 लाख एक झटके में. तो यू से नहीं, मैं ये एक डिवाइस लेके जाऊंगा बस हो जाएगा उसमें पेमेंट. सो डिजिटल पेमेंट्स इंक्रीज द सेफ्टी ऑफ द पेमेंट. सेकेंडली, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, राष्ट्र की ओर से देखा जाए तो डिजिटल पेमेंट ऑल गेट रिकॉर्डेड समवेयर विद इन द सिस्टम, दे आर ऑल रिकॉर्डेड विद द बैंक विद यू. जब आप टैक्स सबमिशंस करने के लिए जाते हो तो आप इस आंकड़े को छिपा ही नहीं सकते, मतलब टैक्स का झोल झाल, ब्लैक मनी वगैरह कर ही नहीं सकते डिजिटल मनी के साथ. कैश भी कर सकते हो. सो इफ समवन सेज टू यू दैट टू डू दिस वर्क, ऑफिशियली तो 10,000 का पेमेंट है, उसकी तो रिसीट मिल जाएगी, आप मुझे 20,000 दो, तो पैसे खा रहा है ना, मतलब इज अ करप्ट पर्सन. बट दैट ऑफिसर व्हाट डज ही से टू यू कि 10,000 का जो ऑफिशियल पेमेंट है वो तो तुम चेक से करो, डिजिटल मनी से करो, कैसे भी करो. बैलेंस 10,000 दैट आई एम आस्किंग फॉर कैश लेके आओ. व्हाई डज ही इंसिस्ट ऑन कैश? उसका चेक क्यों नहीं लेता वो? क्योंकि उसकी ट्रैक रिकॉर्ड तैयार होता है और वो पकड़ा जाएगा करप्शन के लिए. सो प्रधानमंत्री कह रहे थे उसी दिन, टू रिड्यूस करप्शन वन ऑफ द बेस्ट आइडियाज वुड बी टू इंक्रीज डिजिटल ट्रांजेक्शन्स ड्यू टू इलेक्ट्रॉनिक मनी दैट बिकेम पॉसिबल एंड विथ मोर एंड मोर इलेक्ट्रॉनिक मनी नाउ कमिंग इन. यू कैन ऑल्सो सी दैट ग्लोबल करप्शन इंडेक्स होता है, मालूम है आपको? और ये जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ आपको. दुनिया के सारे जो राष्ट्र है उनका रैंकिंग किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ हाउ मच करप्शन इज देयर इन दिस नेशन. तो ये एक रैंकिंग है जहाँ पर हमारा आंकड़ा नीचे आना चाहिए, ऊपर नहीं बाबा.
This is one ranking where you don't want to be ranked 1 and 2 and 3, you would rather prefer to be ranked 70 or 80. अब दुर्भाग्य से हमारा आंकड़ा काफी हाई होता था, बहुत हाई भी नहीं, मतलब 2, 3, 4, 5 नहीं थे हम, बट एट वन पॉइंट ऑफ टाइम वी यूज टू बी फेयरली क्लोज टू 20-25 रैंक्ड फॉर करप्शन इन दिस नेशन. मालूम है डिजिटल पेमेंट्स ज्यादा से ज्यादा बढ़ने के बाद आज के तारीख में हमारा रैंकिंग कहाँ गया है? वी हैव ड्रॉप बिलो 75 नाउ. आप कह ही नहीं सकते कि करप्शन कम नहीं हुआ. ये रैंकिंग नीचे जाएगा ही नहीं जब तक करप्शन कम नहीं होता. और रैंकिंग कम मतलब एक दो डिजिट से, एक दो रैंक से नहीं रह गया. वी हैव कम डाउन 40-45 प्लेसेस इन दैट रैंकिंग. ये 8 नंबर का पॉइंट आपका, इनकी पुण्याई है. बिकॉज ऑफ मोर एंड मोर इलेक्ट्रॉनिक मनी बीइंग यूज्ड, दिस बिकेम पॉसिबल एंड दैट इज वेयर वी फिनिश द टॉपिक ऑफ द टाइप्स ऑफ मनी दैट वी वेयर सपोज टू डिस्कस. और यहाँ पे हम एक छोटा सा ब्रेक ले सकते हैं फॉर वॉट एवर क्वेश्चंस यू वांट टू आस्क. अभी भी 5 मिनट इस लेक्चर को ख़त्म करने में है हमारे पास. चिंता मत करो, जितने भी सवाल है पूछ लो. काफ़ी बड़ा टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कंप्लीट हो गया. दैट्स व्हाई इट इज़ पॉसिबल दैट यू माइट हैव सम क्वेश्चंस, सम डाउट्स. जो टेलीग्राम पे सुन रहे उनके लिए भी मैं मैसेज डाल देता हूँ दैट इफ़ यू हैव एनी डाउट्स ऑन द टॉपिक प्लीज टाइप. और आपके अगर डाउट्स है तो सबसे सिंपल, जस्ट रेज योर हैंड एंड आई विल आंसर. सिंपल एज दैट. मुझे मालूम है कि आज होमवर्क डिस्कस करना था, लेकिन ये हम जो डिस्कशन के फ्लो में आ गए उसमें काफी टाइम गया है. वो होमवर्क ऐसा है कि वो 5 मिनट में तो कवर नहीं होगा. सो वील डू वन थिंग, पक्का द होमवर्क दैट मीन्स द एक्सरसाइज, वी विल चेक ऑल द आंसर्स, डिस्कस द आंसर्स इन द नेक्स्ट लेक्चर. पक्का. आज मैं भूल गया एंड आई एम वेरी सॉरी फॉर दैट. जैसे टॉपिक स्टार्ट हो गया वो फ्लो में इतना आ जाता हूँ मैं, एक जरा सी आदत है मेरी कि वो डिस्कशन में ऐसा घुस जाता हूँ मैं कि कई सारी चीज़ें कभी बार दिमाग में नहीं रहती. सो इफ यू हैव एनी डाउट्स, एनी क्वेश्चंस, वी कैन यूज दिस लास्ट hardly 4 minutes left, but we can use them for the purpose of solving your doubts, your questions. जो भी सवाल है बस आप पूछो, मेरे जवाब मिल जाए. माई इंटेंशन ऑलवेज इज दैट वेन यू लीव दिस क्लास एटलीस्ट 99.9% ऑफ एनी क्वेश्चन और कंसर्न दैट यू हैव शुड गेट सॉर्टेड आउट हियर इटसेल्फ. ऐसा होना चाहिए. यहां से बाहर जाने के बाद एडिशनल जब रीडिंग करते हो तो एडिशनल कोई डाउट आ सकता है, विच इज ऑल राइट. बट एटलीस्ट व्हाट वाज डिस्कस्ड राइट नाउ, सारे पॉइंट्स को देखते हुए ऐसा आपको लगना चाहिए कि भाई इसमें कुछ डाउट मुझे नहीं लग रहा है, ये सब समझ में आ गया है. दैट इज द फीलिंग यू शुड गेट. ओके, सिंस यू आर नॉट आस्किंग क्वेश्चंस, एक छोटी सी अनाउंसमेंट कर. हाँ, एक सवाल है इधर पूछ लो. हाँ, NEFT जो है उसको क्या माना जाएगा? वी कंसिडर इट अंडर इलेक्ट्रॉनिक मनी, वो सारे जो टाइप्स है. गुड क्वेश्चन. वो इलेक्ट्रॉनिक मनी का ही हिस्सा है. हाँ, एक छोटी सी अनाउंसमेंट, बहुत प्यारी लगेगी आपको, ऐसी करता हूँ. ऑनलाइन स्टूडेंट्स ऑल्सो कैन टेक द बेनिफिट ऑफ दिस इफ दे कम टू पुणे फॉर अ वाइल. द रेन्स आर गोइंग टू इवेंचुअली सबसाइड नाउ. रेन्स धीरे धीरे से वो कम होते जाएंगे. एक पैच आने वाला है हेवी रेन्स वाला, वो 8-10 दिन का भी हो सकता है, और उसके बाद द रेन्स विल स्टार्ट टू कम डाउन. देन यू से उसका क्या है? उसका है ना, वी हैव 2 programs lined up. मेरे बैच में होते हैं ऐसे programs. और बाकी भी 11th स्टैंडर्ड के जो बच्चे हैं, इवन इफ दे हैव नॉट joined इकोनॉमिक्स बट दे हैव joined अकाउंट्स वगैरह, ऐसे भी अगर कोई है वो भी आ जाए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. 2 programs आर गोइंग टू बी लाइंड अप. इसमें आपको कुछ तैयारी करनी पड़ेगी, इसलिए बता के रखा. आई एम जस्ट इन्फॉर्मिंग यू टूडे. वन इज गोइंग टू बी अ वॉक अप द हिल ऑफ पुणे, छोटा सा ट्रैक, हार्डली
5-6 kilometers going and 5-6 kilometers coming back. 10 kilometer ka chal raha hai. Ya usse bhi kam actually. 10 bhi shayad nahi hoga. And this is slightly different kind of program. Ye class mein aate hain, lectures lete hain, economic discuss karte hain, iske alawa kuch. And in that I am going to give you during the track some nice information about conservation of nature. इस लेक्चर में ज़्यादा ये डिस्कशंस नहीं हो सकती, तो लेक्चर के अलावा टाइम में ज़्यादातर ये प्रोग्राम रहेगा एक संडे को. वेदर कंडीशंस वगैरह चेक करूँगा मैं और उसके बाद अनाउंस, एग्जैक्ट डेट विल बी अनाउंस एट दैट टाइम, सो बी रेडी फॉर दैट. जिसके लिए कुछ नहीं, एक स्पोर्ट्स शूज, ट्रैक सूट, टी शर्ट पहन के आपको आना है विद अ बॉटल ऑफ वाटर बस. एंड वी विल बी मैनेजिंग दैट प्रोग्राम वेरी सून. आई एम कॉन्स्टेंटली इन टच विद द IMD रिपोर्ट्स ताकि अंदाज़ा रहे कि भाई इस पैच में बिल्कुल बरसात नहीं होने वाली है. और ऐसा जब होगा, जब हमारी हिल्स ज़रा सेफ हो जाते हैं, क्या है ना, फिसल सकते हो आप ड्यूरिंग द रेन्स. दैट्स वी विल अवॉइड द रेन्स एंड व्हेन इट्स अगेन कम्प्लीटली ड्राई, दैट्स वन प्रोग्राम. एंड द सेकेंड प्रोग्राम इज गोइंग टू बी कि जिसमें भी आपको कुछ सुविधा तैयार रखनी पड़ेगी, कंपल्सरी तो नहीं है ये प्रोग्राम्स, बट यू कैन कम. एंड दैट इज गोइंग टू बी अ साइकिल राइड. The cycle ride, bicycle ride will start early morning, one of the Sundays, from Vaishali Hotel corner. Famous corner hai, sabko malum hai. Vaishali Hotel ka corner. Wahan se shuru hogi. University Road se seedha seedha hum log jayenge aage, Sangvit ki taraf. Ek bahut achha chai ka thela hai udhar. Mast masala chai milti hai udhar, kada. To subah subah main aapko ek cup chai ya coffee, aap jo chahte ho, treat dunga udhar. जो साइकिल राइड के लिए आते हैं उनको सिर्फ. और उधर से यू टर्न एंड बैक. अंदाज़ा इट इज़ अबाउट से 13-14 किलोमीटर्स गोइंग, 13-14 कमिंग बैक, तो अराउंड 27-28 किलोमीटर्स का राइड होगा टोटल. और आपको लगता है लेकिन 27 किलोमीटर्स इज नथिंग. एट योर एज एंड स्टेज इन लाइफ यू विल बी एबल टू मैनेज इट वेरी इजीली. अरे आपकी उम्र छोड़ो, मैं 27 किलोमीटर का राइड करता हूँ तो लगता भी नहीं है कि कोई एक्सरसाइज हुआ दिन भर के. उसके अलावा शाम को एक्सरसाइज के लिए जाऊँगा मैं. तो आप तो मुझसे बहुत ज़्यादा फिट होने वाले हो, आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा. सो बी रेडी फॉर बोथ दिस प्रोग्राम्स विच आर कमिंग अप सून. एंड दिस इज वेयर वी विल कंक्लूड आवर लेक्चर फॉर टुडे. थैंक यू एंड हैव अ नाइस टाइम. एंड आई एम वेरी हैप्पी टू टेल यू दैट देयर इज एवरी चांस दैट बाय द टाइम योर नेक्स्ट लेक्चर कम्स अप of OC and economics, OC ki ma'am, aapki Disha ma'am, already India mein aa chuki hogi and she will conduct her lectures according to our previous standard timetable. Thank you. Have a beautiful day.